أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك الملائكة أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعباد الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا سألك عبادي أني قل إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. اس مبارک موقع کی مبارکباد دیتے ہوئے آپ کے ذہن کو متوجہ کرانا چاہوں گا کہ انسان جب کسی کی بات سننا پسند کرتا ہے تبھی وہ اس کی بات مانتا ہے، یا دوسرا جب خوف نے اس کو ڈرا کر بنوایا ہے. دین لا اکراہ فی الدین ہے، دین جبر کا دین نہیں ہے، اکراہ کا دین ہے، قبول کرنے والا دین ہے. ایمان کی بنیاد پر بات ماننے کا حکم دیتا ہے، خوف کی بنیاد پر، جبر کی بنیاد پر کسی کو بات نہیں منواتا. تو جب دین میں اتھارٹی کا تصور آیا کہ کسی کی آپ کو اتھارٹی ماننا ہے، ولایت کا مطلب ہی اتھارٹی ہوتا ہے، اگر انگریزی میں ترجمہ کروں کہ کس کی آپ اتھارٹی کو مانیں گے، کس کی آپ اتھارٹی نہیں مانیں گے. تو سب سے پہلے جو اتھارٹی کو ماننا ہے وہ اتھارٹی کا نام اللہ، کیونکہ ہر ولایت کا ہر اتھارٹی کا سلسلہ اس حالت ہے مطالعہ شروع ہوتا ہے کہ کس نے ہم کو سب کو اس کائنات کو سب کیا، جس نے سلسلہ نبوت کا بھیجا، جس نے کتابیں بھیجی، جس نے ہم کو حکم سے نوازا، جس کا اختیار کامل ہے، جس کی حدود کسی شکل سے محدود نہیں ہے. تو سب سے پہلے جو اللہ کی ولایت کا نظریہ دیا جاتا ہے قرآن میں، انما ولیکم اللہ، بے شک تمہارا ولی اللہ ہی ہے، پھر اس کے بعد رسول اور اس کے بعد پھر ائمہ کی بات آتی ہے. تو سب سے پہلے جو ولایت کی بات کی جا رہی ہے وہ ولایت اللہ کی بات کی جا رہی ہے. تو اللہ ہے کون؟ اس طریقے سے قرآن اللہ تعالی کی ذات کو ہمارے سے انٹروڈیوس کرا رہا ہے، دکھائے کیا ایک نمبر والی حکومت بنی ہوتا ہے، لیکن اے رسول جب میرے بندے تمہیں میرے بارے میں سوال کریں گے، رسول جب میرے بندے میرے بارے میں تم سے سوال کریں گے تو تم کہنا خود اتنی قریب، بے شک ہے اللہ بہت زیادہ تم سے قریب ہے. مجیب دعوت الداعی اذا دعا، اور وہ پکارنے والے کی آواز سن کر لبیک کہتا ہے. اور آیتیں خدا کی قربت انسان سے بتاتے ہوئے، میں تو آپ کا کوئی نہیں بنا پہ ولی، ہم ان سے ان کی شہر سے زیادہ قریب ہیں. تو اس شدت کی ہر مخلوق سے قربت رکھنے کے بعد، خالق ہونے کے بعد، ہر رحمت عطا کرنے کے بعد، انسان کو کہہ رہا ہے کہ میری بات مانو. یہ اس لیے کہ یہ تمہارے فائدے میں ہے، جس طریقے سے میں نے تمہیں قرض کیا تم کو اپنے فائدے کے لیے، نہ کہ میرے فائدے کے لیے. توجہ کرو بھائی، اللہ کی بات مانو اس لیے ماننا چاہیے
इंसान के अंदर की कैफियत उसको या ताबे खुदा बनाती है या ताबे शैतान। अब आप बताइए कि जब रसूल को रहमतुल लिल आलमीन कहा जा रहा है तो रसूल किस हद तक अपने में खैर एहसास करते थे और किस हद तक रसूल अल्लाह की नाराज करते थे, किस हद तक रसूल अल्लाह की नाराज करते थे, क्योंकि रसूल एक मरतबा भी अपनी नस की बुनियाद पर अमल नहीं किए, कभी अपने आप में एक कभी महसूस नहीं करे वो हमारी अर्थी जो है हवा हुआ इसी बुनियाद पर है कि देखो हमारा धर्म करने वाला रसूल हवाए नस से गुफ्तगु नहीं करता, इसलिए कि ना उसके अंदर खुद का डर है ना वो नस की इत्तबा करता। तो इताअत शुरू होती है इंसान के अपने आप में खैर देखने के नतीजे में। आप अगर सही खैर करना चाहते हो तो क्या आप अपनी ख्वाहिश नस की पैरवी करने कर सकते हैं? क्या कोई इंसान अपनी ख्वाहिश नस की पैरवी करते करते खैर कर सकता है? उम्मीद पर हो सकता है शर हो जाए, क्योंकि ना कोई गारंटी नहीं है, कभी अच्छा ही के लिए उम्मीद करती है तो कभी इतना नफर हमारा तो मिल सो बेशक ना बहुत ज्यादा बुराई की तरफ हुकुम करने वाली है। Oh, my God.
जो कुर्बानी इलाही को हासिल करना है उसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता ही नहीं है। जैसा कि हम कहते हैं भगवान का इलाहा, बेशक भय गवाही के नाम पे कोई कुवत ताकत कुदरत नहीं है सिवाय तेरे कि जिसकी इबादत की जाए, कोई रास्ता भी निशान नहीं है सिवाय तेरे रास्ते के जिस पर चला जाए। जब ये कैफियत जहन में आ जाती है तो अल्लाह की बात समझ में आने लगती है, रसूल की बात समझ में आने लगती है, वली की बात समझ में आने लगती है, इमाम की बात समझ में आने लगती है। वो जहन किसी शक्ल की पाबंदी ही ना हो उसे अल्लाह की बात कैसे समझ में आए, रसूल की बात कैसे समझ में आए। और आप देखते हैं कि वो लोग जो दुनिया में अल्लाह के खिलाफ काम किए हैं, रसूल के खिलाफ काम किए हैं, दीन के खिलाफ काम किए हैं, उन्होंने अदबे इल्मी की बुनियाद पर किया, जहल की बुनियाद पर किया, इल्म की बुनियाद पर अमल और बहुत अल्लाह की रसूल के ऊपर ही ना बदल के दबा दे पर मोहम्मद वाले पर पर। गफलत की बुनियाद पर किसी की इदारत, अक्ल और फिक्र की बुनियाद पर, इल्म की बुनियाद पर फकत उनकी हो सकती है कि जो अल्लाह में पूरी तरीके से डूब गए हो और हमारे रसूल और आगे रसूल के आप किसी और का नाम ले लीजिए जिसके बारे में आपका दुश्मन भी कहा है कि ये पूरी तरीके से अल्लाह की जात में ना होते, इन्होंने अपनी नफ से कभी गुफ्तगु नहीं की। एक और शख्सियत को आप बता दें जो रसूल और आगे रसूल के दायरे से खारिज हो, तो ये कहते हो कि सिवाय उसके कि जो अल्लाह और उसके रसूल ने कहा है हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते। इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं देखो हम जो कुछ कहते हैं वो या तो अल्लाह की किताब से या रसूल के खौर से कहते हैं। अगर हम कोई चीज अपनी तरफ से अगर कह देते तो यह अल्लाह के हक में कुफ्र हो जाता। हमारे कोई है या तारीख इस्लाम में कोई ऐसा है कि जो कहते अगर एक भी बात अपने से करूं अल्लाह का हमें कुछ कर रहा हूं, कोई भी नहीं। तो विलायत का जो तस्वुर है वो पूरे का पूरा इस बात पर टिका हुआ है कि हम पहले विलायत खुदा को समझ लें, विलायत रसूल को समझ लें, और अगर विलायत रसूल का हमें तौर पर समझ में आ गई तब जाके आगे विलायत आएगी कि अरे मन की विलायत क्यों, वरना सिलसिला ऐसे चलेगा कि आखिर में जाकर यजीद की भी विलायत को विलायत का सबूत कर लिया जाएगा। विलायत अल्लाह की कुर्बत से अगर शुरू होती है तो अल्लाह की कुर्बत पर खत्म होती है। अल्लाह की विलायत अगर हुब्बे नफ्स से शुरू होगी तो हुब्बे नफ्स पर खत्म होगी। हम यजीद को इसलिए बुरा कहते हैं कि उसने अपनी नफ की ख्वाहिशात की पूर्ति के लिए उसको पूरा करने के लिए हुकूमत अख्तियार की थी, और हुसैन ने जो जान दी थी वो अल्लाह के दीन की अजमत के लिए अपनी अजमत के लिए नहीं दी थी। बड़ा फर्क है कि जो अल्लाह के लिए कुर्बान होता है और जो दुनिया के लिए जान लेता है या जान देता है। दुनिया पर जान देने वाला भी अल्लाह से दूर, दुनिया के लिए जान देने वाला भी अल्लाह से दूर, और दुनिया के लिए जीने वाला भी अल्लाह से दूर, और अल्लाह के लिए जीने वाला या अल्लाह पर मरने वाला दोनों का दर्जा है। ये रास्तों का फर्क इस बुनियाद पर नहीं है कि हम शख्सियतों को पसंद करते हैं, इस बुनियाद पर है कि हम अल्लाह के बताए हुए रसूलों को पसंद करें, अल्लाह को पसंद करें, उसके रसूल को पसंद करें, और उसके बाद उन लोगों को पसंद करें कि जो अपनी ख्वाहिश नफ्स से अपने आप को दूर करकर फकत अल्लाह और रसूल की इताअत के लिए अपनी जान दिए हैं। जान की अगर बाकी नहीं है तो हमेशा उसी खिदमत के लिए। इब्ने तैमिया इमाम मालिक से नकल करते हैं अपनी किताब में विलायत के मौसूम पर, मेरे पास मौजूद है। इब्ने तैमिया नकल करते हैं कि मालिक इमाम मालिक कहते हैं कि मैं नहीं चाहता
کہ جو رسول نے 125 130 سال پہلے کہا اس کو نقل کرنے کے لیے بھی بنا وضو نقل نہیں کر رہے. یہ عظمت یہ کیفیت ہے. اگر حقیقت عمدے نہ ہوتی تو امام مالک اپنی کتاب اور امام مالک سے ابن تیمیہ اپنی کتاب میں نقل نہ کرتے.